गाइस व्हाट्सअप कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया हो गए। और भाई गुड मॉर्निंग हो चुके तुम्हारे। जाते हैं गुची के पास। गुची देखो आज कितना अच्छे तरीके से प्यार कर रहा है। आज भाई ये फुल एक्टिव है। सीधा मिट्ठू के पास और मिट्ठू को दे देते खाना। और ये भाई देखो कितना आराम से खाना खाएगा। भाई पैरों में फंसा के तो खाना खाता ही है। भाई देखो करतब दिखाता पूरे। ये देखो भाई, भाई पूरा टाइम पास करवाता है। भाई ये बहुत मज़े लेता है। भाई नहा के ऑल सेट। और भाई आया था सीधा दड़वे की चाबी लेके, क्योंकि भाई धूप बहुत तेज़ हो रखी होती है। कबूतरों को पानी भी रखना होता है। रख देते कबूतरों को पानी और ये धीरे धीरे अपना पानी पीने लग जाते हैं। तुम शाम को छत पे, शाम को मौसम भी बढ़िया हो चुका होता है। सारे कबूतर भी खोल दिए होते हैं और धीरे धीरे सारे कबूतर दड़े में से बाहर आ जाते, दाना वाना डाल देते हैं। भाई आराम से अपना दाना खा रहे होते हैं सारे के सारे। और भाई मिट्टू का घर भी गंदा हो रहा था, तो भाई इसका घर भी साफ कर दिया तुम्हारे भाई ने। तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।